સુરત ના ઉમરા વિસ્તારમાં સીઆઈએસએફ જવાન પર ચપ્પુ વડે હુમલો કરવાના મામલો સામે આવ્યો હતો સીઆઈએસએફ સબિસ્પેક્ટરની બહાદુરીથી સ્નેચરને ઝડપી પાડવામાં આવ્યો હતો ઉમરા પોલીસે હત્યાનો પ્રયાસ અને લૂંટની ફરિયાદ નું ધરપકડ કરી છે સ્નેચર પીરુ ખાન પથાનની ધરપકડ કરવામાં આવી છે આ આરોપી સામે અગાઉ તેર જેટલા ગુના સ્નેચિંગના નોંધાયેલા છે એક વખત પોલીસે પાસા પણ કર્યા હોવાનો સામે આવ્યું છે આરોપી પકડાયા બાદ કબજે કરવામાં આવ્યાસ કોલોની નજીક બની હતી સવારે મોર્નિંગ વોક પર નીકળેલા સીઆઈએસએફ જવાન જંગ બહાદુર પર મોબાઈલ સ્નેચરે ચપ્પુ વડે હુમલો કર્યો આ ઘટનામાં જંગ બહાદુર ઇજાગ્રસ્ત થયા હતા એક મોબાઈલ સ્નેચરે તેમનો મોબાઈલ છીનવવાનો પ્રયાસ કર્યો હતો

सूरत सिटी में उमरा पुलिस स्टेशन की हद में सी का जलाराम के पास में इनका कैंप है जहाँ पे रेजिडेंशियल बैरक और वहाँ कंट्रोल रूम बना हुआ है वहाँ पे सुबह करीब आठ बजे जंग बहादुर नाम का एक जवान था वो जवान बाहर मॉर्निंग वॉक कर रहा था उस टाइम पे आरोपी पीरू खान उर्फे बाबू शब्बीर खान पठान ये बेस्तान आवास में रहता है मूल रूप से सिंधखेड़ा महाराष्ट्र का रहने वाला है ये एक टी की बाइक के ऊपर आया और इसने उसका मोबाइल छीनने का प्रयास किया चाकू दिखाया चाकू दिखा के डराया डरा के इसका मोबाइल रोबरी कर लिया मोबाइल छीनने के बाद में उस जवान ने सी के जवान ने थोड़ी हिम्मत दिखाते हुए शोर शराबा किया कि भागो यहाँ पे ये लुटेरा है इस तरह से इसको पकड़ने का प्रयास किया इस बीच में ये वहां से छुड़वा के चाकू दिखा के भागा और सामने एक स्कूटी पे एक दूसरा व्यक्ति जा रहा था उसकी स्कूटी रुकवाई उसको चाकू दिखा के वो वो स्कूटी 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 भी लूटी स्टार्ट नहीं हुई इससे तो वो को छोड़ के पैदल भागा इतने में कैंप के अंदर से सी आई के जवान दूसरे और कुछ आस के लोग वो सब इकट्ठे हुए और वहां इसको पकड़ के पुलिस को फोन किया गया तुरंत पुलिस पहुंची और आरोपी को कस्टडी में लेके और इसमें हमने उमरा पुलिस स्टेशन में बीएनएस की कलम थ्री जीरो नाइन सिक्स जो कि रोबरी का कलम है वो वन जीरो पहुंचाने के लिए और अन्य जो धाराएं हैं उनमें गुना दाखिल किया है ये जो आरोपी है इसके ऊपर ऑलरेडी तेरह जितने स्नेचिंग के गुना अलग अलग पुलिस स्टेशन में सूरत सिटी में दाखिल हैं एक महीने पहले ही ये जेल से छूट के आया है एक बार ये पासा में भी जा चुका है उधना पुलिस स्टेशन से इसका पासा किया गया था अभी जब हमने आरोपी को पकड़ा तो उसके पास में एक बाइक और दो मोबाइल बरामद हुए वो दोनों मोबाइल भी स्नेच किए हुए थे तो दो अलग अलग पुलिस स्टेशन में फरियादी से कॉन्टेक्ट किया गया फरियादी को बुला के गुना दाखिल करवाया गया है वो बाइक थी वो पाल पुलिस स्टेशन से बाइक चोरी हुई थी उसके फरियादी से भी पुलिस ने सामने से कॉन्टेक्ट करके उसको बुला के तीन गुना ये और दाखिल किए हैं तो अभी टोटल उमरा का जो ये गुना है इसको मिला के इस आरोपी आरोपी के ऊपर अभी सत्रह गुना दाखिल हो गए हैं अभी इसकी फर्दर पूछताछ चल रही है इसने कहीं और भी कोई बाइक चुराई हो और भी स्नेचिंग की हो बुधामाल माल किसको बेचता है इस संबंध में विस्तृत पूछताछ अभी की जा रही है